a weapon. जी यार अगला रैंकन खेलेंगे सही है रश I'm really sorry. चलो चलें. Marked a location. Marked a location.
कोई भी नहीं अभी तक आया, मुझे तो फिलहाल नजर नहीं आया। एक और बंदा आ रहा है, एक ये बोट आई थी। कोई नहीं आया। यार ये क्या लीम यार, मैं जोन में जा रहा हूँ, नीचे गेस्ट आया है, उसको शरबत जो भी है। अभी रेड जोन आया है, गाड़ी में बैठ जाऊँ, मैं गाड़ी में बैठा हूँ, नीचे में जूस दिख रहा है, जूस जूस मुझे खबरदार वाला जूस। गड्डी कितने सही। Defend the mark. स्टैंडर्ड में पड़ी हुई है, तो दो पड़ी हुई है। Watch out. नाइस हो गया कुछ हो गया। गाड़ी पहले फाड़ लो, रुक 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 रुक, मैं गाड़ी फाड़ रहा हूँ, कुछ भी हो सकता है। डैमेज सबको तगड़ा तगड़ा मारा है। M4 बढ़िया चाहिए किसी को तो ले लो। 6x भी आपके नीचे ड्रॉप हो गया है। यार मैं डीपी तो फेंकू सबसे पहले, गंदी चीज। हुआ क्या है मुझे तो यही पता लगा है क्यों यार। यार ये कितने ले लेंदी हो किल। अच्छा AWM नहीं है। नहीं M4 थी वो, मेरे ख्याल से यहाँ पे पड़ी हुई है। वो तो नहीं, मेरे पास भी है। हमने पहले लूट कर ली, निकलते हैं, जोन का वेट करना करो। Watch out. मिल गया स्प्रेसर। मैं फिर बाइक बंद करने लगा हूँ। सानू थले चीमा साहब आए सी, चीमा चीमा। बंदे बंदे मेडिसिन आओ जरा मेरे साथ, पहाड़ी पे आ जाओ। ओके ओके, लेफ्ट पहले क्लियर करके ना ऊपर चलो, मैं आपको लेफ्ट से कवर देता हूँ। नंबर 2 मेरी छत पे रुको, लेट के इकट्ठे 1 2 3 करेंगे, ठीक है? Defend the mark. चलो भाई आ जाओ 1 2 3 करें इस पे। एक ही था। हाँ इनकी स्क्वाड Enemies ahead. रिवाइव हो गई है। और है इधर। बड़ी।
आप हेलो हेलो इसको देखता हूँ Let's go. आपको टॉप कैसे किया है M4 के पास पीक नहीं देनी पूरा स्क्वाड है। एक बंदा जो मारा है वो जो लड़ रहा था ना, उससे लड़ने नीचे पूरा स्क्वाड है, और वो एक छत पर है, बाकी बिल्डिंग्स में दाएं बाएं है। एक बंदे को अड़ लगा है एक बंदे को अड़ लगा है Get in the car. आवाज आ रही है ना? Okay. पूरा स्क्वाड है। पीक Watch चलो out. जहाँ पीक चलना है। हार्डली देना आराम से देना पीक टीम के पास चलो यार। मुझे ना लगे क्विक पीक दे आपको कवर चाहिए हमें नहीं नहीं यार, मुझे नंबर पड़ेगी 4 आया गड्डी में बैठ। ओ वे, इसको पहले किट कर लेने दे, ये नहीं तो ये किट कर लेने दे इसको। आगे बढ़ो शिट यार ओके ओके इजी इजी खेलो गुड Follow me. इधर आ जाओ नंबर 4 इधर आ जाओ मेरे पास आओ जल्दी आओ पीछे वो पूरी 3 बंदों की स्क्वाड है ठीक है पीछे मेडिसिन में रह गई है क्या यही है Watch out. ओके ओके थैंक यू Watch out. Awesome. मैं हेल्थ Thanks. लगा लो पिछली बार भी हेल्थ नहीं लगाई तो मैं पूरा हो गया Watch out. Defend the mark. We're the best. We're the best. We are number 1.